अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हो जी? तबीयत सेहत ठीक है? अल्लाह पाक तुहानू सलामत रखे। मैं हाँ मुहम्मद इरफान, तुसां वेखदे पे यूट्यूब चैनल इरफान मरहाना। माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कि साढ़े कोल वीगो डाला पिछों वेख लो मौजूद खड़ो तवे ते इंशाअल्लाह अज असां चलाइंदे पे हैं इसनू ते इसदे मज़े चाइंदे पे हैं। अल्लाह पाक सानू अपना भी देसी लेकिन ये अपना नहीं, तुसां दुआ करो। मेरा कज़न आया है मुल्तान तो ते ये ओदा डाला है चला के मैं आके चेक करेंदे पे हैं, अपने विवरण विखाइने हैं अस इस डाले विच किवें लगदे पे हैं। तुसां कमेंट ज़रूर दसना है ते साढ़े वास्ते दुआ भी ज़रूर करे सो। अल्लाह पाक इहो जिहा डाला बाबरकत दुआवां नाल सानू अपना देवे ते इंशाअल्लाह मालिक देसी ओदी बारगाह दे अंदर कोई थोड़ नहीं है किसी चीज़ की भी। माशाअल्लाह तुसां जल्दी जल्दी सोहने सोहने कमेंट करो चा ते लाइक करो चा वीडियो नू ते सबसक्राइब चैनल नू करो चा। बड़ी मेहरबानी तुहाडी। अज पहली बारी असां वीगो डाले ते बैठे हैं चलावन वास्ते। इंशाअल्लाह जी ड्राइव फर्स्ट टाइम करेंदे पे हैं लेकिन जिथों तिकर मैं महसूस किया इसकी ड्राइव जड़ी है वो बहुत अच्छी है और आसान है दूसरी गाड़ियां नालों बिल्कुल ही। माशाअल्लाह पिछे अरसलान वेखी पिछ साइड ते रोड है क्योंकि एहतियात नाल IS गुजरती पई है और एक पीछे बाद IS जो रेड़े वाला भी है। मैं क्या वो भी आ जावे जल्दी जल्दी क्रॉस हो जावे। आ जा पुत्री आ जा। चलो जी अब इधर रोड पे सीधा कर रहे हैं। चलो आ जाओ अरसलान भाई, आप भी मेरे साथ बैठो। माशाअल्लाह बहुत ही प्यारा डाला है, बहुत ही इंशाअल्लाह अगर साड़ी किस्मत जो होया तो असा ये इंशाअल्लाह अपना ज़रूर लिसाएं मालिक देसी इंशाअल्लाह बड़िया दुआवां नाल। फिलहाल असा वैसे ही फूट फात मरेंदे पे तुहाडे सामने क्योंकि मैं तुहानू पहले वाज़े कर देवां कि ये डाला मेरा अपना नहीं है बिल्कुल। वैसे इवें चेकिंग तौर चला रहे हैं ते माशाअल्लाह। और अच्छा मज़े की गल तुहानू होर मैं दस देवां कि ये डाला लावना बिल्कुल आसान है, कोई मुश्किल कोई नहीं। और वो किवें आसान है मैं तुहानू दसे ना बिल्कुल। इत्थे मैं अरसलान भाई इस साइड ते मैं तुहानू दिखाइना अपना रस्ता रिहाइश दा ते उस तो बाद तुसा शाम टाइम मेरे को ताकि अब आसानी आवे सो बाद का नंबर नहीं मिलता। जो तुसा इत्थे पहुँचो ना जनाब इस जाके ओ सामने तुसा वेखदे पे हो मकान सफेदी उस सफेदे दे नाल पिछली साइड पे अपना है मकान। अगर नंबर बाद का नहीं मिलता तो तुहानू परेशानी ना हो, इस रस्ते तो तुसा आ बैसो। हुण चलते हैं वापस। हले तो अरसलान भाई कैमरे तो शर्मा रहे हैं लेकिन जिस टाइम तले उतर सा तो इंशाअल्लाह तुहानू इन्हां दा फेस सामने करे सा। बल्कि मैं हुणे गड्डी बैक करके तो कोशिश करे ना हुण बिल्कुल तुस सानू वेख सकते हो। अरसलान भाई मेरे कट्ठे बैठे बिल्कुल जनाब। और अरसलान भाई और सुनाओ? परेशान परेशान हो के गल आज दा व्लॉग इस डाले तो कर दे शुरू। माशाअल्लाह सलमान भाई कैसे हो? अल्हम्दुलिल्लाह तबीयत सही है? आप सुनाए? डाला मैंने किवें लगता है? बड़ा प्यारा लग रहा है। माश तुसी भी एक लाओ भाईजान। डाला है चलो लईसू इंशाअल्लाह। डाला माशाअल्लाह फबदा भी बहुत जल्दी लईसू अल्लाह के हुक्म नाल बहुत ही जल्दी लईसू। ये बड़ा सौखा है यानी उन्हें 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 खर्चा लईंदे खर्चा तो होया हर गड्डी दा खर्चा होया। हां ये गल है खर्चा लईंदे ना। आओ मिनट बाद तेरी खैर अब्दुल्ला आगे भी लोग अब्दुल्ला ऐसे आते हो भाई। बड़ी मेहरबानी जी, बहुत शुक्रिया। उम्मीद है तुम सारी वीडियो अच्छी लगी है। सारी वीडियो अच्छी लगी है सारे चैनल लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें सो इंशाल्लाह बहुत ही जल्द असा अरसलान भाई इस डाले दे नाल इंशाल्लाह नवी वीडियो दे ठीक है बस मैं इतनी दी हो लेना वक्त सारे दोस्तों